फ्रेंड्स जदि आपणकर मोबाइल जदि पानी रे पड़ जाइए आउ आपणकर मोबाइल स्पीकर रे साउंड जदि आसुना ताहेले सांग माने आजिर वीडियो रे आपण मानकु गोटे सेटिंग्स कहबी सही सेटिंग्स जदि आपण माने कर देबे ताहेले डेफिनेटली आउ आपणकर मोबाइल रो स्पीकर रो साउंड आउ आसी जीवो। तो चलंतु सांग माने आउ देरी न करी वीडियो को स्टार्ट करिवा। तो सांग माने कौन करिवे ना मोबाइल रे आपणकर गूगल क्रोम थिवो गूगल क्रोम को एमती आपण माने ओपन कला पर सांग माने एठी सर्च रे कौन करिवे ना फिक्स माय स्पीकर बोले आपण माने सर्च कर देबे। सर्च कला पर सांग माने एठी आपण माने देखि पारुथिबे एठी फिक्स माय स्पीकर अछि एमिते। तो एठी आपण माने क्लिक कर देबे। क्लिक कला पर सांग माने एठी देखंतु एठी आउ एमिति गोटे ऑप्शन आसीबो। ए ऑप्शन रे आपण मानकु क्लिक करबा पड़िबो। जदि आपणकर मोबाइल रे जदि पानी पसि जाय किंबा स्पीकर रे मैला जमा हो जाइथिले भी आउ सब बाहर करे आउ बाहर फोपाड़ी दबो। तो सेति पय आपण मानकु कौन करबा पड़िबो एठी क्लिक करिवे। गोटे आपण क्लिक कला परे गोटे मिनिट पर्यंत आपण माने टिके आउ गोटे मिनिट किछि गोटे 5 सेकंड एमती टिके आपण माने आउ कौन करिवे क्लिक कर देबे। सेतकी पर्यंत क्लिक करी तापर संगे संगे आसी सेठी आउ थरे जदि क्लिक कर देबे ताहेले आउ बंद हो जिवो। तो देखंतु मु एठी क्लिक करूची। तो एमती क्लिक कर देबे तापर एठी आउ थरे क्लिक कर देबे तो ए बंद हो जिवो। तो एटा कले कोन हबो ना स्पीकर रो पूरा मैला सब बाहर करिवो। पानी मध्ये जदि पसिथिवो ताहेले सेटा मध्ये सफा कर दबो। तो आशा कर सांग मैंने आज वीडियो जदि पसंद लगी ताल वीडियो गोटे लाइक करेंगे आउ चैनल को सब्सक्राइब कर देवे। बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।